ఏషోనురాత్మా చిత్సా విదితవ్యో యస్మిన్ ప్రాణ పంచదా సంవివేశో ప్రాణై చిత్తం సర్వోతం ప్రజానాం యస్మిన్ విశుద్ధే విభవత్యేష ఆత్మా. యా సూక్ష్మ జో ఆత్మా హై ఏషా ఆత్మా అణుహు మన సూక్ష్మ ఈ శరీర కే భీతర్ హి చేతసా వేదితవ్య చిత్ సే జాన్నే యోగ్య యస్మిన్ ప్రాణ పంచదా సంవేజ జిస్మే ప్రాణ పాన ఆది వేద సే పాంచ ప్రకార జ ప్రాణ భీ ప్రవిష్ట హై ప్రాణ హి మన ఇంద్రియోం కే సహిత చిత్తం సర్వం ప్రాణ సే ప్రజావర్గ సంపూర్ణ చిత్త ఓతం సర్వం చిత్తం ఓతం కింకా ప్రజానాం ప్రాణియోం కే సంపూర్ణ చిత్త ఇంద్రియోం కే సహిత ప్రాణ సే వ్యాప్త హై కింకి లోక్ మే ప్రజా కే సభీ అంతఃకరణ చిత్తను ప్రసిద్ధ హై యస్మిన్ విశుద్ధే జిస్ చిత్ కే శుద్ధ హో జానే పర్ ఏష ఆత్మ విభవతి యహ జో ఆత్మా అప్నే విశేష రూప సే ప్రకాశిత హోనే లగ్ జాతా హై అప్నా జో విశేష రూప హై ఉసే ప్రకాశిత హోనే లగ్తా హై యం ఆత్మానమేవం పశ్యతి ఏషోణో సూక్ష్మః యం ఆత్మానం జిస్ ఆత్మా కో పూర్వ మే వర్ణన్ కియా మంత్ర మే నిష్కల రూపేణ కలాంశ రహిత అవయవ రహిత రూపేణ అనుభవ కర్తా హై ఏవం పశ్యతి జో మోక్షో వహ ఏషః వహ జో ఆత్మా యహ అణుహో మనే సూక్ష్మః వ సూక్ష్మే చేతసా విశుద్ధ జ్ఞానేన కేవలేన వేతవ్య చేతసా మనే చిత్ సే కైసా చిత్ విశుద్ధ జ్ఞాన్ కేవల విశుద్ధ జ్ఞాన్ కే ద్వారా జాన్నే యోగ్య హై వాసు కహా జాన్నే యోగ్య హై యస్మిన్ శరీరే ప్రాణో వాయో పంచదా ప్రాణపానాది భేదేన సంవివేశ జిస్ శరీర మే ప్రాణవాయు జో హై పాంచ ప్రకార సే మనే ప్రాణ అపాన ఆది భేద సే నామ సే యుక్త హోకర్ కే సంవేశ ప్రవిష్ట పాయ సమ్యక్ ప్రవిష్ట సంవేశ కా మతలబ్ సమ్యక్ ప్రకార సే ప్రవిష్ట తస్మిన్ ఏవ శరీరే హృదయే చేతసా జ్ఞేయ ఇత్యర్థః ఉసీ జో శరీర మే అర్ధ హృదయ మే చిత్ కే ద్వారా వ జ్ఞేయ హై ఐసా సమ్జో శరీర మనే శరీర శరీర రూపీ इस वृक्ष के अंदर हृदय रूपी जो गुफा के अंदर ही वह जानने योग्य है चित्त के द्वारा शुद्ध अंतकरण के द्वारा ऐसा समझो शुद्ध अंतकरण भी विशुद्ध ज्ञान की सहायता से केवल अंतकरण से जान नहीं सकता विशुद्ध ज्ञान के द्वारा की दृश्य ने चित्त सा वेदव्य किस प्रकार का चित्त के द्वारा वह जानने योग्य है इत्याह तब प्राण ही सह इंद्रिय ही चित्तम प्राण मने इंद्रिय ही इंद्रियों के సహ సహిత చిత్తం సర్వం అంతఃకరణం సంపూర్ణ జో అంతఃకరణ కిస్కా అంతఃకరణ ప్రజానాం ప్రజాంగ సంపూర్ణ అంతఃకరణ ఇంద్రియం కే సహిత వ్యాప్త వ్యాప్త ఏన క్షీరమివ స్నేహేన కాష్టమివ అగ్నిన జిస్కే ద్వారా వ్యాప్త చైతన్యకే ద్వారా వ్యాప్తం ఏన వాతపుర పాఠలేన దృష్టాంత ఏరే క్షీరమివ స్నేహేన క్షీరమివ స్నేహేన జైసా ఘీ సే జో హై దూధ వ్యాప్త హై దూధ మే ఘీ వ్యాప్త మనే ఘీ సే దూధ వ్యాప్త కర్ లియా గయా హై ఇసీ ప్రకార కాష్ఠమివ అగ్నిన అగ్ని సే క్యా హో రహా హై పూరే కాష్ఠ వ్యాప్త కర్ లియా గయా హై పూరీ లకడీ మే అగ్ని వ్యాప్త హై ఉసీ ప్రకార సర్వమి ప్రజానం అంతఃకరణం చేతనావత్ ప్రసిద్ధం లోకే क्योंकि इस लोक में संपूर्ण जो अंतकरण है प्रजाओं का वह चेतनावान होकर के ही प्रसिद्ध है. ऐसे कोई भी इंद्रिय चेतनवान होकर के काम कर रहा है, जहां चेतनवान से हट गया जड़ हो जाता है, फिर उस इंद्रिय से कुछ भी आपका लाभ नहीं होता. यस्मिन् चित्ते क्लेशादि मलवियुक्ते शुद्धे विभवति एष उक्त आत्मा जिस चित्त में क्लेशादि मल से युक्त होकर के जिस चित्त में शुद्ध होना चाहिए का मतलब क्या, विशुद्ध का मतलब है कि क्लेश आदि मल से युक्त होने का नाम ही विशुद्धता. ऐसे विशुद्ध चित्त में विभवती विशेषेण भवति प्रकाशेति उक्त आत्मा, जो उक्त आत्मा है
विशेषेण स्वेन आत्मन विभवती, माने आत्मन प्रकाशित अर्थ, अपना जो वास्तविक स्वरूप है प्रकाशक स्वरूप से वह प्रकाशित हो जाता है। सर्वस्य चित्तं चित्तेन न होतम तरी सर्वस्य चित्ते किमिति, कोई प्रश्न पूछ सकता है कि सभी का चित्त चेतन से होता प्रोत है, फिर सभी उसको क्यों अनुभव नहीं कर पाते? तब कहते उसमें क्लेश आदि मलयुक्त होने से अनुभव नहीं होता, क्योंकि जब सभी दर्पण क्या है प्रतिबिंब के योग्य है, लेकिन जिस दर्पण में मलयुक्त हो जाए वह दर्पण में प्रतिबिंब नहीं दिखता। उसी प्रकार से जिस चित्त में क्लेश आदि मलयुक्त हो गया है जो, वह चित्त में चेतन विशिष्ट होने होते हुए भी वह अनुभव में नहीं आ सकता, ये इसका तात्पर्य है। यम यम लोकम मनसा संविभाति विशुद्ध सत्त कामयते याश्च कामान तम तम लोकम जेते ताश कामान तस्मादात्मज्यम हियर्चेत भूति कामः। यम यम लोकम मनसा संविभाति, ये विशुद्ध अंतकरण वाला जो आत्मज्ञानी अपने या दूसरे के लिए मन से जिस लोक की भावना करता है, मनसा समयभाति कौन विशुद्ध सत्व, विशुद्ध अंतकरण वाला जो आत्मज्ञानी है, मनसा मन के द्वारा चाहे अपने लिए हो चाहे दूसरे के लिए हो, यम यम लोकम कामयते, जिस जिस लोक की भावना करता है कामना करता है, और यहां से कामन और जिन जिन भोगों को चाहता है, वह वह व्यक्ति तम तम लोकम जेते, वह जो आत्मज्ञानी है उस पित्राज लोकों को और तांश कामन अंतर्स्त उन भोगों को प्राप्त कर देता है, जेते प्राप्त कर लेता है। तस्माद इसीलिए आज भी दुनिया में क्या है आत्मज्ञान हर्चेत भूति काम, ऐश्वर्य कामना वाला जो पुरुष है वह आत्मज्ञानी की पूजा कर दे, आत्मज्ञान की सेवा करने से पूजा करने से खूब धन दौलत मिलता है, यह लोग परलोक सब जगह ऐश्वर्य उसको प्राप्त हो जाती है। यह लोग जो दृष्टि ने कईयों को देखा महापुरुषों की सेवा करा सिद्ध महापुरुषों की, तो उसके फल है बहुत बड़े बड़े पद प्राप्त कर लिया, बहुत धन दौलत बहुत ऐश्वर्य प्राप्त किए हैं लोगों ने, और जिनके भाग्य में है ही नहीं इसलिए आत्मज्ञान के पहुंचेंगे तो उनकी सेवा नहीं कर पाएंगे, उनको देख के उनके कुछ दोष दिखेगा छोड़ के चले जाएंगे। छोटे मार्जी को देखता हम लोग को भी बोलते डर क्यों कर रहे हो सेवा, उल्टा हम लोग को बोलते मत करो उनके पास क्यों जाते हो मत जाओ ऐसे बोलते, हम लोग कहते आप लोग अपने मन में जो भी हो आप लोग मत करो, लेकिन हमें तो अपने मन में आता है करने को हम करेंगे। तो ये हम लोग देखते हैं कि खुद भी लोगों के अंदर जो तमोगुणी रजोगुणी होते हैं वो ऐसे महापुरुष व्यस्त न जा सकते हैं न रह सकते हैं, बल्कि जाने वाले को भी रोक देते, खुद भी नहीं करेंगे दूसरे को भी करने नहीं देंगे, और उनका अंत में पतन ही होता हुआ देखा ऐसे लोगों का, कुछ नहीं पा सके जीवन में। इसलिए शास्त्री कहती है आत्मज्ञान हर्चेत भूति कामा एवं उक्त लक्षण सर्वात्मान आत्मत्व प्रतिपन्ना, जिस प्रकार उक्त लक्षणों वाला जो सभी का आत्मा है उसी को अपना आत्मा मान करके अनुभूति कर लेता प्रतिपन्न है, तस सर्वात्मत्वा देवा, वह सर्वात्मत्व होने के कारण से ही सर्वाव्याप्ति लक्षण फलम्बा, वह सकल काम और लोकों को प्राप्ति रूपा जो फल है वो कथन किया जा रहा है, जो सभी की आत्मा हो गया ना, जो ब्रह्मित ब्रह्मी होती जो ब्रह्म हो गया वो तो सभी का आत्मा है, जो सभी का आत्मा से वो सबको सब कुछ प्राप्त कर लिया वो सकल उपाधि के माध्यम से सर्वव्याप्ति के द्वारा, अति उसका फल क्या है सर्व अवाप्ति ही उसका फल है। जैसे आप पट बन गए तो पट के माध्यम से क्या होगा सब चित्र की प्राप्ति होगी, आप चित्र बनेंगे तो एक एक हिस्से में रह जाएंगे एक उपाधि में रह गए, और कपड़ा ही बन गए तो उस कपड़े पर सारा चित्र है तो आप ही पर सारा है तो आप ही सब कुछ आपको प्राप्त होगी नहीं हो गया, उसी प्रकार यहां पर भी कहते भ्रमित ब्रह्मेवती होगी तो भ्रमित सब कल्पित है, हम एक उपाधि चिपक जाएंगे फिर तो हम परिच्छिन्न हो गए हम सब कुछ प्राप्त नहीं कर सकते, जो उपाधि में है अहंकार कर रहे हैं ममकार कर रहे हैं वही हमें प्राप्त और कुछ नहीं प्राप्त, और यदि हम उस एक उपाधि से परिचिन नहीं रहेंगे सर्वव्यापक भाव में रहेंगे सगले उपाधि हमें मुझ में कल्पित है मुझसे अभिन्न नहीं है यह सभी मेरे को प्राप्त है,
सर्वाप्य फलम आह, सर्वाप्य लक्षण फलम आह, यम यम लोका पितृ लक्षण, पितृलोक है, स्वृलोक है, भ्रातृलोक है, मातृलोक है, अनेक लोक है। मनसा समयभाति, मन के द्वारा संकल्प यति, समयभाति मने संकल्प यति, मयम अन्यस्मै वा, अपने लिए हो चाहे दूसरे के लिए चाहता है, मयम अन्यस्मै वा भवेद, मेरे लिए होवे अतः अमुक के लिए होवे, ऐसे जिसके लिए वो कल्पना से संकल्प करता है उनके लिए वो प्राप्त हो जाता है। अपरा भक्त के लिए हो, शिष्य के लिए हो, ये दूसरे के लिए अन्यस्मै का तात्पर्य है। इति विशुद्ध सत्व, कौन कल्प में संकल्प कर रहा है, विशुद्ध अंतकरण वाला क्षीण क्लेश आत्मवित निर्मल अंतकरण, सकल क्लेश नष्ट हो चुके हैं, अविद्या राग स्मृता द्वेष अभिनिवेश पंच क्लेश, पांचों क्लेश नष्ट हो चुका है, निर्मल अंतकरण है, ऐसा जो आत्मज्ञान है आत्मवित, वह कामना कर दे कामे थे, यहां से कामन प्रार्थे थे, और जिन कामनाओं की प्रार्थना करता है भोगांश और भोगों को तम तम लोकम चेते, उन लोकों को वह जीत लेता है, उन्हें प्राप्त होती है। ताश कामान संकल्पितान भोगान, और उन संकल्पित भोगों को भी वह प्राप्त कर लेता है, तो लोक को प्राप्त करेगा और वह भोग न मिले पाया गया, लोक भी प्राप्त करता है और तत्रस्थ भोगों को भी प्राप्त करता है। तस्मात् विदुषः सत्य संकल्पात् आत्मज्ञम आत्मज्ञानेन विशुद्धान्तकरणं, इसलिए विद्वान का जो सत्य संकल्प वाला होने से उस आत्म को अपने आत्मज्ञान के द्वारा विशुद्ध अंतकरणम, विशुद्ध अंतकरण वाला जो है, अर्चित पूजित पाद प्रक्षालनानुश्रूषा नमस्कार आदि भी भूति कमो विभूति इच्छु, विशुद्ध अंतकरण वाला जो व्यक्ति है, आत्मज्ञान एक जो है भासुर है, ऐसे जो होता है वह अर्चित मैंने पूजित कैसे पाद प्रक्षालन, उनके चरण धोगे, शुश्रूषा सेवा करके, नमस्कार आदि भी इत्यादि के द्वारा भूति कामो भूति की कामना रखने वाला, विभूति की कामना करने वाला, इच्छु मन विभूति इच्छु विभूतियों को चाहने वाला, धन दौलत ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा आदि को चाहने वाले व्यक्ति को ऐसे ब्रह्मज्ञानी का अवश्य सेवा करनी चाहिए। उससे भी लेकिन यहाँ कंडीशन भी रख दिया ना, कैसे करना है विद्वान का सत्य संकल्पत्व, सत्य संकल्प वाला होने से उस विद्वान का करनी चाहिए, वह आत्मज्ञम आत्मज्ञानी ना, वह आत्मज्ञ को आत्मज्ञान के द्वारा विशुद्ध अंतकरण वाला, उस आत्मज्ञानी को आत्मज्ञान के द्वारा ही विशुद्ध अंतकरण हुआ है उसका, अन्य प्रक्रिया से हुआ को नहीं, अन्य प्रक्रियाओं से जो विशुद्ध अंतकरण वाला है वो तपस्वी है, वो अंत में क्या होगा, वह सिद्धार्थ लोगों को प्राप्त करेगा, उसकी सेवा करोगे तो आपको वही फल मिल जाएगा। इसे जो आत्मज्ञान के द्वारा विशुद्ध अंतकरण वाला जो आत्मज्ञान ऐसे को क्या लेना है, और वही सत्य संकल्प वाला होता है, दूसरा नहीं हो सकता। कोई लोगों की प्राप्ति की इच्छा तो नहीं रहती ना, फिर उसकी थोड़ी है, उसकी इच्छा नहीं हो सकती, वो तो आत्मज्ञानी है, नहीं तो फिर लोगों को प्राप्त, हाँ तो प्रार्थक्रम ऐसा होता है ना, संबंध ऐसा हो जाता है तो प्रेरणा दूसरा, परीक्षा प्रारंभ क्या बोला था पंचदशी में, स्वेच्छा प्रारब्ध होता है, परीक्षा प्रारब्ध होता है, अनिच्छा प्रारब्ध होता है, तीन प्रकार प्रारब्ध नहीं बोला ज्ञानी का, तो ये तो है, इसी श्रुति के आधार पर तो बोल रहे हैं वो। वो तो बोलते परीक्षा प्रारब्ध के अधीन नहीं रहना चाहिए, अधीन थोड़ी है वो, यहाँ थोड़ी कर अधीन हो गया वो, अधीन नहीं तो फिर इच्छा वो तो जगेगी, तुम्हारे वजह से हमारे अंदर इच्छा होगी पढ़ाने की, हमको क्या पढ़ाने की जरूरत है, तुम लोग आगे प्रार्थना कर रहे हो, निवेदन किया इसलिए ठीक है भाई चलो पढ़ा दे, नहीं हम तो नमस्ते मस्ते, तो ये तो परीक्षा प्रारंभ है, तो हमारे अंदर स्वतः इच्छा थोड़ी होगी मैं पढ़ाऊँ और मैं पकड़ के लो इधर ला रहा हूँ, आरोगे आ जाओगे, हम तुमको पढ़ाना चाहते हैं, हमारी इच्छा है पढ़ाने की, तुम लोग आओ इधर, ऐसा कुछ नहीं, लोग पीछे पड़ गए, हम पढ़ाना नहीं भी चाहते तो पीछे पड़ रहे हैं, हम चाहते भी तुम जा रहे थे ऊपर देवप्रिया, तो गुरु जी ने भी कह दिया नहीं दो घंटा पढ़ा दो, जब लोग चाह रहे हैं और जरूरत है इस समय समाज के लिए, कोई इस तरह से पढ़ाने वाला नहीं है, इसे तुमको पढ़ाना पड़ेगा,
तो गुरु का आदेश, ये तो गुरु का आदेश क्या है, ये तो परीक्षा है। तो उस परीक्षा की वजह से होता है। अब भक्त आ रहा है, रो रहा है, परेशान है वो, तो दया आ जाती है। अब ब्रह्मज्ञानी को क्या, भगवान शंकर जैसे ब्रह्मज्ञानी शिव, उसके आंखों में आंसू आ गए इस दीन संसार को देख करके। और आंखों में जो टपक गया संसार पे, गिरा धरती पे, वही रुद्राक्ष का पेड़ हो गया। इसलिए आज भी कहा जाए तो उस रुद्राक्ष को जो पहनेगा इसके लिए, उस पर शिव की कृपा होगी, उसके सारा परेशानी दूर हो जाता है। जो लोग रुद्राक्ष माला पहनते हैं, रुद्राक्ष माला जप करते हैं, कि रुद्राक्ष कलयुग में शिव का वरदान है दुखियों के लिए। तो ऐसे ज्ञानी साक्षात जीवन मुक्त लोग जिनको सारी दुनिया मानती है भगवान, उनको भी जीवों की हालत देख करके क्या हुआ, आगे की याद नहीं, क्या उनकी अपनी इच्छा थी क्या? तो ये जो होती है ऐसी का हम लोग कहते परीक्षा प्रारब्ध है। कुछ तो अपने पूर्व जन्म को जब शरीर बना प्रारब्ध, वो स्वेच्छा प्रारब्ध है, कुछ अनिच्छा प्रारब्ध होती है। न स्वेच्छा न परीक्षा है, वो होना है परमात्मा की इच्छा समझ लो, एक तरह से वो हो जाता है। जो समष्टि का अभिमानी का इच्छा से हो रहा है, वो ना हमारी इच्छा है ना आपकी इच्छा है, अन्य जीवों की, कि समष्टि का व्यवस्था के अनुसार चल रहा है गाड़ी। तो इसलिए कहते हैं कि वो चाहेगा तो इसलिए काम यते यहां से कामन करे, यदि वो चाहता अपने लिए हो चाहे दूसरे के लिए हो। अपने लिए हो का मतलब स्वेच्छा प्रारब्ध हुआ, दूसरे लिए का मतलब परीक्षा प्रारब्ध हुआ। और सर सामान्य जो इच्छा हो रहा है, खाना खाने की इच्छा हो रही है उसको, ये अनिच्छा प्रारब्ध है। वो शरीर जिंदा रहने के लिए जितना खाना पीना उसको होना है वो तो होते रहेगा, वो समष्टि उसका चला रहा है गाड़ी, वो समष्टि की वजह से। इसके जैसे आपकी अपनी इस, आप एक तरह समष्टि है, शरीर क्या है एक तरह से समष्टि है, इसके अंदर कितने कीटाणु चल रहे हैं, यानी अनेक प्रकार की बीमारियों की भी चल रहे हैं। लेकिन आपकी इच्छा क्या होती है, अब बुखार कीटाणु बढ़ गए हैं तो एक इंजेक्शन दो, या आपके संकल्प में क्या कर दिया, बुखार के कीटाणुओं को नष्ट कर दिया। समष्टि की इच्छा है ना ये, वो इस शरीर को चलाने के लिए किसी भी कीटाणु को मार सकता है, किसी कीटाणु को पुष्ट करने के लिए दवाई भी खाता है कि नहीं? आप जो पुष्टिकरण के जो खा रहे हैं, ताकत की जो खाते गोलियां वगैरह, क्या कर रहा है वो, कुछ कीटाणु को पुष्ट कर रहा है। और जो अन्य दवाएं खा रहे हैं, वो अन्य कीटाणु को मारने के लिए खा रहे हैं। और वो जो मरना या जीना वो कीटाणु का इच्छा है क्या, कोई अंदर कीटाणु चाह रहे मैं मर जाऊं या और पुष्ट होकर जिंदा रहूं, वो आपकी इच्छा से हो रही है, उनकी अपनी जो भी प्रारब्ध होगी होगी। लेकिन आपकी जो शरीर रूपी एक शरीर को समष्टि मान के इसमें दृष्टांत है ना, यथा पिंडे, इसे तो कहा है आप अपने पिंड में घटा लो तो समझ में आएगी, समष्टि बाहर में भी, पिंड ब्रह्मांड में भी। जिस पर आपकी अपनी समष्टि की इच्छा से इसके अंदर में विद्यमान हजारों व्यष्टियों का में परिवर्तन आपकी इच्छा के अंदर हो रहा है, वो चाहते हैं नहीं चाहते लेकिन हो रहा है, उसको अनिच्छन में मानना पड़ेगा नहीं मानना पड़ेगा। उनको जो खाना पीना मिल रहा है, उनका जो जीना मरना हो रहा है, सब आपके हिसाब से चल रहा है। लेकिन जिन कीटाणुओं के प्रारब्ध अपना उनका खुद का प्रबल है, तब आपका भी इच्छा नहीं चलेगी। यदि हमारी इच्छा है अभी डायबिटीज ना हो, फिर कीटाणु खत्म हो जाए जड़ से, लेकिन उनकी कीटाणु, उन कीटाणुओं का प्रारब्ध तगड़ा है, वो हमारी प्रारब्ध, हमारी इच्छा से कुछ नहीं होने वाला। वो कहते हैं शरीर मरने के साथ ही में मरेंगे, उनकी प्रारब्ध तगड़ी है, तब समष्टि क्या कर लेगा। इस तरह से तीनों प्रारब्धों को समझना, कहीं स्वेच्छा है, कहीं परीक्षा है, कहीं अनिच्छा है। और यहां जो दो बोल दिया, मह्यम अन्यस्मि वा स्वेच्छा परीक्षा प्रारब्ध, मह्यम स्वेच्छा हो गया, अन्यस्मि परीक्षा हो गया। और अनिच्छा जो चीज है वो इच्छा नहीं करेगा ना, उधर शरीर का खाना पीना, घूमना फिरना, कपड़ा तब पहनना, नहाना धोना, ये जो सामान्य है वो अनिच्छन हो रहा है ज्ञानी का, अज्ञानी की बात नहीं कह रहे। इस तरह से तृतीय मुंडक का प्रथम खंड पूरा हो जाता है। अब तृतीय मुंडक का द्वितीय खंड, तो क्या पुजार एव असौ, जिसलिए ब्रह्म ज्ञानी पूजा योग्य है तो ब्रह्म तो पूजा योग्य ही है ना।
जिस ज्ञान वाले को आप पूजा योग्य मान रहे हो उस विषय तो कहना ही क्या, फिर कमतिग्ने हो गए ना। ये तथा पूजा रहे वसो, इसीलिए संपूर्ण इच्छाओं का एकमात्र आश्रय होने के कारण सर्वोत्कृष्ट एतलोक्षण ब्रह्म धाम को कहा जाता है। कि क्या है वो? सवेदे तत् परम ब्रह्म धाम यत्र विश्वम निहितम भाति शुभ्रम उपासते पुरुषम ये ही अकामास ते शुक्रमे तत् अतिवर्तन्ति धीरा। सवेदे तत् परम ब्रह्म धाम, वह आत्मज्ञानी उस पर ब्रह्म रूपी धाम को जानता है। परम ब्रह्म धाम एतत् वेद, यत्र जिसमें विश्वम निहितम यह संपूर्ण अधिदेव अधिभूत अधियज्ञ आदि रूपा सारा ब्रह्मांड सारा जगत नीत है का आश्रय है वो शुभ्रम भाति और शुद्ध रूप से प्रकाशित हो रहा है। ऐसे पुरुष को पुरुषम ये ही काम उपासते ते शुक्र में वर्तन धीरा, ऐसे आत्मदर्शी पुरुष की जो निष्काम भाव से उपासना करते हैं, जो ऐसा जानता उस पुरुष को जो इस तरह का ब्रह्म को जानता है, ऐसे ब्रह्म को जाने उस पुरुष को जो लोग पूजा पाठ ध्यान करते हैं, उनकी सेवा करते आदि करते हैं, उपासते ये क्या काम आहा निष्काम भाव से उपासना करते हैं, वे धीर पुरुष लोग अपने शरीर के कारण प्रसिद्ध ये जो शुक्र वीर्य दोबारा वीर का अतिक्रमण कर जाते हैं, दोबारा वीर के साथ तादात्म्य होकर के पुनः किसी आदमी में आकर वहां से स्त्री में जाके दोबारा जन्म मन का चक्र को प्राप्त नहीं होते। ब्रह्म ज्ञानी का सेवा करने वाले को फल दे रहे हैं। ब्रह्म ज्ञानी का यदि आप सेवा करेंगे निष्काम भाव से, लेकिन अकावा कंडीशन डाल दिया, आप निष्काम भाव से उसकी सेवा कर दे, पूजा कर दे, ध्यान कर दे, जप कर दे, उसका नाम लेते हैं, तो निश्चित रूप से वो दोबारा शुक्रम अतिवर्तन माने शुक्र का वो अतिक्रमण का, शुक्र माने वीर माने वीर के साथ तादात्म्य के जन्म लेता है ना आदमी, तो स्त्री में जाएगा और वहां गर्भ में तैर करके बाहर आता है, जन्म लेता है, उस शुक्र का वो अतिक्रमण कर जाता है माने वह दोबारा जन्म मरण को प्राप्त नहीं होता, मुक्त हो जाते हैं, ये उसका तात्पर्य। तो तब पूजा रहे वह सौ यस्मात, क्योंकि स वेद जानाति, क्योंकि वह जानता है ब्रह्मज्ञानी पूजा ये योग्य है, क्यों? क्योंकि वह जानता है, क्या जानता है वो? तिथत यथोक्तम लक्षण ब्रह्म, ये जो पूर्वोक्त लक्षणों वाला जो ब्रह्म है उसको वो जानता है, यद अदृश्यम इत्यादि कहा गया था, ऐसे उस ब्रह्म को जो जानता है, और कैसा ब्रह्म? परम उत्कृष्टम, उत्कृष्ट धाम सर्व कामानां आश्रयम, सकल कामनाओं का आश्रय हुई है, इसलिए सब कुछ उसी में कल्पित है, उसको पकड़ लो सब मिल गया। आस्पदम आश्रम ने आस्पदम यत्र मने यस्मिन ब्रह्मणि धामनि, जिस ब्रह्म रूपी धाम में विश्वम समस्तम जगत निहितम, संपूर्ण जगत निहितम मने अर्पितम भवति, अर्पित यच्च स्वेन ज्योतिषा भाति शुभ्रम शुद्धम, और जो स्वयं अपने प्रकाश के द्वारा शुद्ध रूपेण भाषित होता है, तमपि एवं आत्मज्ञम पुरुषम ये ही कामा विभूति तृष्णा वर्जिता, तम अपि एवं उसको भी जिस प्रकार का आत्मज्ञ को आत्मज्ञ पुरुषम आत्मज्ञ पुरुष को ये ही अकामा, जो लोग कामना रहित होकर मेरे निष्काम भाव से विभूति तृष्णा वर्जिता, विभूति तृष्णा सरी पहले बोल दिया, जो सेवा करते हैं विभूति की इच्छा से उनको विभूति मिल जाएगी, पूर्व मंत्र में जो पूर्व खंड का अंतिम मंत्र में क्या बोला था, जो लोग विभूति काम भूति कामना भूति काम बोला था, विभूति की कामना की इच्छा इच्छा रख कर विभूतियों की इच्छा रखते हुए, धन दौलत की इच्छा रखते हुए, पद प्रतिष्ठा की इच्छा रखते हुए, लोकेष्णा वित्तेष्णा पुत्रेष्णा की इच्छा से सेवा करता है उनको वह वह फल मिल जाएगा। और आप कह रहे हैं नहीं, जो कोई काम किए बिना उनकी सेवा करता है उसको मुक्ति ही मिल जाएगी, सकाम सेवा के लिए वो कामना की पूर्ति होगी, निष्काम सेवा करने वाले के लिए मुक्ति ही मिलेगी। इसलिए लोग ब्रह्मज्ञान की सेवा किस भाव से करते उसके ऊपर निर्भर है, निष्काम भाव से कर रहे हैं कि सकाम भाव से कर रहे हैं। विभूति तृष्णा वर्जिता कौन हो सकता है वो?
भाष्यकार स्पष्ट करते हुए थे मुमुक्ष तो ऐसा होगा ना निष्काम भाव से सेवा करके ब्रह्म ज्ञानी का, बाकी सब सकामना से कर देंगे। निष्काम भावना से तो मुमुक्ष ही ब्रह्म ज्ञानी की सेवा कर सकता है। संतो पासते परम इव सेवंते, उनको परम इव ने ब्रह्म इव ब्रह्म ही मान के सेवा कर देते। ये मानते हैं निर्गुण निराकार ब्रह्म ही हमारे पर कृपा करने के लिए इस सगुण साकार रूपिणी अविराजमान है। ब्रह्मित ब्रह्म ही वही है, इसे ब्रह्मित जो सोपान हमको दिख रहा है वास्तव में वो ब्रह्म है। अजय मानने के हम चलते हैं निर्गुण ब्रह्म ही हमें सगुण रूपेण सेवा करने के लिए मौका दिया है, मुक्ति कहकर मार्ग प्रशस्त कर दिया है। इसे परम ईव कहते हैं, सेवंते सेवा जो करते हैं ते शुक्रम नृबीजम, पुरुष जो बीज होता है शुक्र मन वीर यदि तत् प्रसिद्ध जो कि दुनिया में प्रसिद्ध है शरीर उपादान कारण, शरीर के जन्म का उपादान कारण है, उसको अतिवर्तंती अतिगच्छंती उसका अतिक्रमण कर जाते हैं। अर्थात जो पंचाग्नि प्रक्रिया है ना, यहां से स्वर्ग जाएगा, स्वर्ग में अपना फल भोग कर लेगा, फिर देवता लोग धक्का मार देंगे, वहां से वो बादल में आएगा, ये जो क्रम बताया गया था क्रम से कहां आया, वो गेहूं चावल वगैरह में आ गया और उसको आदमी ने खाया, आदमी के अंदर वीर्य बन गया। इस प्रकार से जीव विभिन्न स्तरों से होता हुआ वीर्य में आ गया और फिर वह आदमी शादी करके पत्नी में वीर्य को बीज को बो देता है, तो गर्भिणी होकर के नौ मास धारण करके वो जन्म देता है। उस इस प्रक्रिया से आकर के दोबारा वीरी के साथ तादात्म्य नहीं होएगा, उसका अतिक्रमण करने का मतलब यह है दोबारा वीरी के साथ तादात्म्य नहीं होने वाला है। कौन? जो ऐसा निष्काम मुक्षु धीरा धैर्यवान पुरुष लोग, समस्या ये होती है धैर्य नहीं रहता है लोगों को, धैर्य खो जाते हैं, घबरा जाते थोड़े सी में, धैर्य नहीं खोना चाहिए। हम लोगों ने देखा छोटे महाराज जी को कितना तंग करते थे लोग, आश्रम की व्यवस्था उनका दूध बंद कर दिया, राशन बंद कर दिया, कितना अन्याय हुआ, लेकिन हम लोग विचलित नहीं हुए। महाराज जी से अन्याय हो रहा है, कोई विरोध करो कुछ करो कुछ नहीं, जो हो रहा है ठीक है, अपने आप दूसरे लोग कर रहे हैं। अब भगत लोगों को पता चला, भक्त लोग आए उनसे पढ़ने वाले विद्यार्थियों में दूध बंद कर दिया, हम लोग भी बंद हो गए कि हम उनसे पढ़ रहे थे, भक्तों ने कहा बस हम विद्यार्थी मुक्त लाएंगे, अब क्या करोगे आप, आसम वाले क्या करेंगे। उस महात्मा को भी दिए, छोटे महाराज जी को भी, उनसे पढ़ विद्यार्थी भी सारी व्यवस्था कर दिया, फिर नियम नए नए नियम कानून लाने लग गए कि उनके विद्यार्थियों को भगाया जाए आश्रम से, लेकिन हम लोग धैर्य नहीं खोया, जो नियम लगा हम सब पालन करेंगे लेकिन हम पढ़ना नहीं छोड़ेंगे। और जिन जिन लोगों ने उस समय विरोधी गुट के साथ जुट करके अन्याय किए, आज तक वो घास चल रहे, समझो कुछ नहीं, जीरो है। और उस समय जो हम लोग धैर्यपूर्वक बैठे रहे, लगे रहे उस गुरु के साथ, आचार्य ब्रह्मज्ञानी के साथ, आज हम लोग कुछ बैठे हुए हैं जो आप देख रहे, तभी होता है। निष्काम भाव से धैर्यपूर्वक रखना पड़ता है। अरे दूसरों के सामने भाग जाते, उस समय कई लोग इधर भाग गए, बनारस भाग गए, कोई कहाँ हो गया, हरिद्वार भाग रहे, कोई कहाँ भाग रहे, कोई कहाँ भाग गया, लेकिन वो लोग क्या है आज अन्य क्षेत्रों में रोटी काट रहे हैं, इधर उधर भटकते फिरते रह रहे, न अपने को साधना, न भजन, न ज्ञान मिला, न दूसरे कुछ देने के उनके पास है, अब फालतू घूम रहे जीवन। ये प्रत्यक्ष हमारा अनुभव है, ये श्रुति जो कहते हैं बिल्कुल निचोड़ के सच कह देती है, बहुत कठोर है लेकिन सच। ऐसा धैर्यवान मुक्षु निष्काम भाव से सेवा करने वाले कितने लोग मिलेंगे आज, सभी के अंदर कामनाएं भरी पड़ी है, ये करना है, वो करना है, ऐसे करना है, वैसे करना है, सोच रखे हैं। इसलिए यहां पर करे धीरा धीमंतो न पुनर् योनि प्रसर्पंती, वे दोबारा स्त्री का योनि को प्राप्त नहीं करेंगे। श्रुति कहती है न पुनः क्वचित रतिम करोति, न पुनः क्वचित रतिं करोति इति श्रुते है, साफ साफ श्रुति कहती है दोबारा वह रति को प्राप्त नहीं करते हैं, फिर कहीं भी वह रति भाव को प्राप्त नहीं करते हैं। तस्तम पूजेत इति अभिप्राय, अतः मोक्षाभिलाषी तत्व ज्ञानी की पूजा करें, यही इसका अभिप्राय।
मोक्ष को चाहने वाला व्यक्ति निश्चित रूपेण निष्काम भाव से धैर्य से युक्त होकर के ब्रह्मज्ञान की अवश्य सेवा करनी चाहिए, यह इसका तात्पर्य है। इसे सिद्ध हो गया, चाहे आप सकामी हो चाहे निष्कामी हो, ज्ञानी का तो सेवा करना ही चाहिए। क्यों? ज्ञानी तो आत्मैव मम मतम, ज्ञानी तो आत्मा ही विभूति थोड़ी है वो, से विभूतियों में ज्ञानी को नहीं गिनाया भगवान ने, है ना? विभूतियों में ज्ञानी को नहीं गिना रहे, मैं अमुकों में बुद्धिमानों में ज्ञानी हूं ऐसा कहीं कहा भगवान ने? धीमताम ज्ञानी रहम, ऐसा नहीं कहा। कारण क्या है कि ज्ञानी तो भगवान स्वयं पहले कह चुके हैं सातवें अध्याय में, ज्ञानी तो आते हैं मतलब मैं ज्ञानी ही हूं, ज्ञानी तो मेरी आत्मा ही है, आत्मा ज्ञानी अभिन्न है। और जितने अन्य को गिना विभूतियों में गिना है वो सगुण साकार वस्तु है, वो परिच्छिन्न पदार्थ है। इसे दिन मैंने कहा धनिक को भी विभूति में गिनाया, जो कहे भगवान ने नहीं गिनाया, ज्ञानेश्वर जी महाराज ने गिनाया कह रहे हैं, तो धनिक को विभूति में गिनाया ना, जो विभूति है वो परिच्छिन्न वस्तु है, स्वपादिक पदार्थ है। यद्य विभूति मत सत्तम, और ज्ञानी क्या है? स्वपादिक नहीं है वो, तो आत्मा ही है, तो निरुपाधिक है। इसलिए आप ज्ञानी की तुलना धनिक से कैसे कर सकते हो? ज्ञानी श्रेष्ठ है या धनिक श्रेष्ठ है? स्वतः सिद्ध है, धनिक तो उसके सामने कुछ नहीं है, ज्ञानी ही श्रेष्ठ होता है। लेकिन मूर्खता लोगों की होती है तो ज्ञानी की अवहेलना करके धनिक का पीछे भागते हैं, ये संसार में देखने को मिलता है। और उनकी कहां गति होगा आप सोच लो, उनकी क्या गति होगी? ज्ञानी की अवहेलना अनादर करके उनको कष्ट दे करके धनिक का पीछे घूमने वाले का क्या होगा? तो एक तरह से अपने आत्मा को धिक्कार देना, ज्ञानी क्या है? सबका आत्मा ही है, ब्रह्म ही है। मैंने अपने आत्मा को धिक्कार करके बाह्य भौतिक के पीछे जाने वाला मृत्यु समृत्युम गच्छति, अवश्य उसका फल ऐसा ही होगा। इसे संकेत कर दिया था तम पूजे प्राय, इसे चाहे सकाम पुरुष हो निष्काम पुरुष हो, लेकिन मुरुष हो चाहे भूति कामना वाला हो, कोई भी हो, वह ब्रह्म ज्ञानी की अवश्य सेवा पूजा करनी ही चाहिए। कामान यह काम यते मन्यमान सब काम भीर जायते तत्र तत्र पर्याप्त काम से कृतात्मनस्तु यही वह सर्वे प्रविनियंति कामा। कामान यह काम यते मन्यमान, जो पुरुष हो दृष्ट हो चाहे अदृष्ट हो, विषयों के गुणों का चिंतन करता हुआ उनकी इच्छा करता है तो कामान मन्यमान यह काम यते, कामनाओं को मानते हुए, मानते का मतलब क्या, उसे गुण चिंतन करते हुए, ये सुंदर है, ये अच्छा है, ऐसा है वैसा है, ऐसे काम्य पदार्थों का गुणों की चिंतन करता हुआ व्यक्ति क्या करेगा? अन्य उसी को छाने लगेगा। ध्यायते विषयान पुनः संगस्ते शुभाजोगिता में का श्रुति का आधार यही है। वो जो व्यक्ति यह कामान मन्यमान कामयति स, वो क्या हो जाएगा? काम भीर जायते तत्र तत्र, वह व्यक्ति उन कामनाओं के कारण ही, उन कामनाओं के अनुरूप उनकी प्राप्ति के लिए उन योनियों में जन्म ले लेता है। जैसा वो कामना कर रहा है, उस कामना का जो भोग करना है, फल प्राप्ति करनी है, तो उसे क्या करेगा? वो उस योनि में जाना पड़ेगा ना। अब कोई आदमी है, अब बार बार हम दृष्टांत देते हैं द्रौपदी का, द्रौपदी ने उसके पूर्व जन्म में उसके शादी नहीं हो रही थी, बहुत परेशान थी, तब दुर्वासा महर्षि गए तो उसकी बहुत सेवा किया उस कन्या ने, तो सेवा करने पर आशीर्वाद दिया कि तुम जो चाह रही हो जावे। अब वो क्या कर चले गए, फिर क्या करे, कैसे होगा वो काम? फिर कोई और ऋषि आए, उन्होंने कहा शिव की उपासना करो, उनके आशीर्वाद तक मिल फल अद्भुत होगा। तो शिव की आराधना करने लगी, शिव प्रकट हो गए खुश होके, जब ऋषियों की आशीर्वाद थी जब हुए, तो तुम क्या चाहती है? वो इतनी कामना अंदर था ना, पति की कामना, बहुत समय से वो पांच बार बोले पति चाहिए पति चाहिए पति चाहिए पति चाहिए। अच्छा,
पांच बार हट भट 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 बोलते ना, कोई अंदर से एक ऐसा होता है वेग रहता है ना, वो आपको बार बार बुलवा देता है। पांच बार बोली तो अच्छी शिव जी ने कहा था आज तो, लेकिन इस जन्म में नहीं अगले जन्म में, फिर अगले जन्म द्रौपदी बोली तो पांच पति बोल गया उसको। इसी तरह से यहाँ पर भी समझो अन्य मनुष्यों में भी सब में मान के धन नहीं है, वो धन चाह रहा है, बच्चे नहीं है, बच्चे को चाहता है, तीव्र इच्छा है, अब जितना चाह रहा है उसी हिसाब से उस जन्म में जाएगा। दस बच्चा चाहते फिर सुअर बनेगा वो, दस बच्चा पैदा करेगा। तो जैसी कामना होती है वैसा योनि में उसको जाना पड़ता है। और ठीक उल्टा गया, पर्याप्त काम से कृतात्मनस्तो, और जो व्यक्ति किंतु परमार्थ तत्व के विज्ञान की वजह से पूर्ण काम है, उसको कोई कामना ही नहीं, इसका मतलब तृप्त है, कृतकृत्य है, कृतात्मनस्तो। ऐसा पुरुष की तो सभी कामना इस लोक में ही लीन हो जाती है। यही वो सर्वे कामा प्रविलीयंती, उसके शरीर के साथ सारी कामना सब बुझे खत्म हो जाती है, उसका पुनर्जन्म नहीं होता। यह अंतर सकाम और अकाम पुरुष। सकाम पुरुष कामना के अनुरूप जन्मों को प्राप्त करते जाएगा, अकाम पुरुष की कामनाएं भी यदि इस प्रकार क्रम से जो दिख रहे हो वो भी इस शरीर में ही, शरीर के साथ यहीं पर नष्ट हो जाएंगे। मोक्ष काम त्याग के प्रधान साधन तो दर्शेती, इसलिए बताना ये क्यों ये मंत्र आया है, ये दिखाने के लिए मोक्ष को कामनाओं का त्यागना ही प्रधान साधना है। कामनाएं जगते हैं, उन कामनाओं को त्यागते जाओ, त्यागते जाओ, जो जो कामना जग रहा है ये चाहिए नहीं चाहिए बोलो उसको, जो जो चाहता है उसको नहीं नहीं करके बोलना है, नेति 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 करके काटते रहना पड़ता है। वो तो अनेकों जन्मों की संस्कार है और प्रारक्रम से भी वेग आता है, उस वेग वासना का वेग को थामना यही वैराग्य। जिसका वैराग्य पक्का है वो तो कामना के वेग को थाम लेता है, नहीं तो कामना के बह जाता है। मान अपमान समीकृतवा लाभा लाभो जे आज सिद्ध सिद्धियों समूहत्वा समत्तम योग बुझते, अलग अलग सुनते हम लोग, लेकिन उस भाव में स्थित और कर्तव्य की भावना से कर कर्म करो ना, कामना से नहीं। चाहे मान हो चाहे सन्मान कोई मतलब नहीं, चाहे लाभ हो चाहे हानि, चाहे सुख मिले चाहे दुख मिले, चाहे कार्य सिद्ध हो या नहीं सिद्ध हो, अपनी समत्व बुद्धि रखता हुआ ये हमारा कर्तव्य है। इस उपाधि, ये उपाधि कहाँ है, कैसा स्थित है, उसके अनुसार इस उपाधि का क्या कर्तव्य बनता है, वो कर्तव्य भाव से भी निभाना है। लोग कहते हैं आपको ऐसे क्यों करने की जरूरत है, आप ऐसे क्यों कर रहे हैं, आप ऐसे क्यों कर रहे हैं, अरे हम कहाँ कर रहे हैं भाई, ये कर्तव्य कराता है। भगवान ने अर्जुन को क्या कहा, मनुस्मर युद्ध स्वर, अपना कर्तव्य करो, तुम जहां समाज में बैठे हो, ये उपाधि समाज में है ना, एक आश्रम में है, उस आश्रम की जिम्मेदारी है, उस आश्रम धर्म के धन से बना हुआ है, उस जिम्मेदारी के अनुसार तुम्हारा कर्तव्य निभाना इस उपाधि का कर्तव्य है, नहीं तो छोड़ो जिम्मेदारी भी छोड़ दो, जाओ जंगल घूमो, घूमते फिरते घूमते रहो सड़क पे, एक कमंड लिए कई भिक्षा मांग दिखाते सोते रहो, यदि ये भी नहीं करना है, कर्तव्य भी नहीं करना है तो छोड़ो, पूर्ण सन्यासी हो जाओ। और नहीं कोई संकल्प है, कोई जो करना है, प्रारकर्म इस तरह की है, आपने संकल्प कर लिया है, एक आश्रम बना हुआ है, तो धर्मानुसार है ना उसको यथासंभव अपने कर्तव्य रूप में निभाओ, सेवा करो। कर्तव्य दृष्टि जब करेंगे तब ये दिक्कत नहीं होगी, गलत हो रहा है कि सही हो रहा है, जो हो रहा है परमात्मा की इच्छा, रिजल्ट का कोई चिंता नहीं, करना हमारा कर्तव्य है वो हम करेंगे, चाहे उसको लेकर दुनिया बुरा कहे चाहे भला कहे, उसे चाहे हमारा लाभ हो चाहे हानि हो, उसे कोई मतलब नहीं, विजय हो या पराजय हो कोई मतलब नहीं आना चाहिए। उस दृष्टिकोण से अपना कर्तव्य समझ गए, भाई धर्म की रक्षा कैसे होगी, भाई धर्म रक्षित रक्षित कहते हैं, क्या धर्म की रक्षा आप क्या कर रहे हैं, अपना कर्तव्य पालन करना ही धर्म की रक्षा और कुछ नहीं है, स्व कर्तव्य पालन करना ही धर्म की रक्षा है। और इस तरह से आपने धर्म की रक्षा कर दिया तो धर्म आपकी रक्षा कर देगी, ये व्यवस्था है संसार की। इसे यहां पर कहते हैं मोक्ष का सबसे प्रधान साधन क्या है, काम त्याग ही प्रधान साधन है, काम त्याग पूर्वक कर्तव्य पालन।
यावत काल पर्यंत उपाधि है, और उपाधि जिस वर्ण में है, जिस आश्रम में, ब्राह्मण क्षेत्र शूद्र ब्रह्मचर्य ग्रस्त वानप्रस्थ न्यास, जिस आश्रम में है और जिस वर्ण में है, जैसी वो व्यवस्था में है, उसके आधार पर जो कर्तव्य है उसको निभा रहा है। द्वितीय दर्शित उसी को दर्शाने के लिए मंत्र आरंभ हुआ है। आप अभी बोल रहे थे विभूति ने कब्रु को सोत तो कहना गया नहीं, तो क्यों दे दिया उनको? क्या विभूति आ गए में ज्ञानी को तो कहना नहीं, वो ब्रह्म ज्ञानी थोड़ी दे गए। यदि ब्रह्म ज्ञानी थे तो परीक्षा लेने क्यों गए? वो कौन श्रेष्ठ है जानने की जरूरत था क्या? ब्रह्म ज्ञान को जरूरी कौन श्रेष्ठ कौन कृष्ण जानने का? भृगु गए कि नहीं गए तीनों देवताओं के पास? यदि ब्रह्म ज्ञानी थे स्वरूप में निष्ठ है तो उन्हें क्या जरूरत जानने की कौन ब्रह्मा बड़ा है कि विष्णु बड़ा है कि शिव जी बड़े हैं, किसके लिए हम यज्ञ कर रहे, ये भी मालूम नहीं उनको, संशय। तो ब्रह्म ज्ञान कहाँ संशय रहेगा? नहीं सामर्थ्य कुछ भी हो, आप में भी सामर्थ्य कम है क्या? सामर्थ्य की बात नहीं होती है, स्थिति की बात होती है। ये सब ब्राह्म स्थिति पार्थ श्रोत्र ब्रह्म निष्ठम निष्ठा स्थिति बोल। सामर्थ्य तो कीड़े में भी है ब्रह्मज्ञानी होने का, जरा उपाधि उसको बाधित बाधक हो गया, अनेक जन्म का पाप है अंतकरण में, उपाधि उसके लिए बाधक बन रहा। हर आदमी ब्रह्मज्ञानी है, अपने जीव के ब्रह्म ही तो है, सामर्थ्य नहीं है क्या बुद्धि में, लेकिन अनेक जन्मों का पुण्य पाप विमल आवृत कर दिया, अज्ञान नावृतम ज्ञानम तेन मुह्यंती चंतवा। मेरे कौन नहीं है बताओ सामर्थ्य वाला? सभी है ना, लेकिन स्वयं के अंदर स्व अज्ञान क्यों अति विरला। समस्या तो अपने ही अज्ञान के मामला है और कुछ नहीं है। हाँ कहाँ थे? नहीं थे, हम तो साफ बोलते हैं नहीं थे, नहीं थे, उसे स्वीकार करने में क्या दिक्कत है? क्योंकि उनकी अभी कथाएं आ रही हैं जहां पर स्पष्ट हो रहा है वो तो संशय था, संशय का निर्णय करने उनको भेजा गया। यदि उनको पहले से निश्चय था तो बोल देते भाई हमें जाने की जरूरत नहीं, तुम लोगों ने हमसे पूछा है ना, हम बता दे सुन लो हम श्रेष्ठ है, सीधा बोलते। काय को कहे ब्रह्म लोग कैलाश लोग वैकुंठ लोग चक्कर काट रहे, ये सब विभूतियां हैं, कोई भी विभूति ब्रह्मज्ञानी नहीं है, श्रेष्ठ है अन्यों के पीछे श्रेष्ठ तो ही है। उपासना के लिए तो कह रहे हैं श्रेष्ठ की तो उपासना की जाती है, सिर्फ अपने माता पिता की सेवा करना बोल दिया शास्त्र में, तो ऋषि लोग हैं उनको कह रहे हैं क्या? मातृदेव भव पितृदेव भव आचार्य देव भव शास्त्र नहीं कहा? वो कौन सी ब्रह्मज्ञानी है? माता कोई ब्रह्मज्ञानी है क्या? ज्ञानी की पूजा करो सेवा करो, क्योंकि आपसे श्रेष्ठ है, आपसे ज्येष्ठ है, आपके भी ज्यादा अनुभव है। बड़े भाई छोटे भाई, छोटे भाई के बड़े भाई का सम्मान क्यों किया जाता है भाई? एक साल का भी अंतर भी मान लिया जाए तो एक साल तुमसे ज्यादा अनुभव तो है उसको। कई बार होता है छोटे भाई को ज्यादा ज्ञान होता है बड़े भाई से भी, इसके से संस्कार वगैरह है, लेकिन फिर भी ज्येष्ठत्व सम्मान देने का कर्तव्य होता है, ये शास्त्र ने व्यवस्था दिया। तो विभूतियों में वो तो सर्वोत्कृष्ट उपाधि को गिना है ना, नहीं तो लोक सामान्य व्यवस्था में क्या है? कनिष्ठ के अपेक्षा से ज्येष्ठ श्रेष्ठ है, संतान के अपेक्षा माता पिता श्रेष्ठ है, स्कूल में पढ़ा हुआ टीचर श्रेष्ठ है, समाज सेवा कर रहा है जीवन अर्पण कर रहा है तो वो भी श्रेष्ठ है समाज में। तो श्रेष्ठों की तो कोई गिनती नहीं है, तारतम्य तो बहुत है, लेकिन भगवान ने गिना दिया उन लोगों को जिनकी उपासना करने से हमारा जीवन का कल्याण ही हो जाएगा, उनको किनारे केवल। और उसने क्या केस ले पेड़ों में गिना दिया, वृक्षाणाम अश्वत्थम कहा नहीं गिना उन्होंने, हिमालय को गिना दिया, पहाड़ पत्थर को गिना दिए, नदी को गिना दिया, जाह्नवी मैंने जड़ चेतन सभी में उन्हें गिना के दिखाया कि नहीं दिखाया श्रेष्ठ उस को है? तो सब सगुण उपाधि है, ये उनमें जितना भी गिना है नाम हो व्यक्ति हो चाहे कुछ भी हो वो कोई भी ब्रह्मज्ञानी नहीं है। कामान यो दृष्टा दृष्टेष्ट विषय विषयान कामयते, कामनाओं को जो व्यक्ति कौन सी कामना है, चाहे दृष्ट इष्ट कामना हो चाहे अदृष्ट इष्ट कामना, दृष्ट पदार्थों में इष्ट वस्तु की कामना या अदृष्ट स्वर्गादियों के विद्यमान विषयों की कामना,
कामयते, कामना करता है कैसे, मन्यमान, मन्यमान का मतलब ध्यायमान, तद गुणाश्चिंतयान, उस पदार्थ गुणों की चिंतन करता हुआ प्रार्थयते, कामयते मैंने प्रार्थित, कामना करता है, प्रार्थना करता है उन चीजों के लिए। स तई काम भी कामैर धर्मा धर्म प्रवृत्ति हेतु विशेषारूप ही, वह उन कामनाओं के द्वारा का मतलब क्या, उन कामनाओं के अनुरूप उसके धर्म और अधर्म उसकी प्रवृत्ति के कारण के माध्यम से उन विशेषारूप ही विषय की इच्छा के अनुरूप ही सह जायते तत्र तत्र अलग अलग योनियों में वह जन्म ले लेता है। यत्र यत्र विषय प्राप्ति निमित्तम काम कर्मसु पुरुषम नियोजयन्ति तत्र तेषु तेषु विशेषो तैरेव कामैर्वेष्टितो जायते, जिन विषय प्राप्ति के लिए यत्र यत्र माने यद्यद विषय प्राप्ति निमित्तम, जिस विषय प्राप्ति के निमित्त से आपके अंदर कामना जगी, वो कामने के अनुसार आपने क्या किया, कर्म किया, कर्मसु पुरुषम नियोजयन्ति पुरुष को लगा देता है, तत्र तत्र तेषु तेषु विशेषो, तो कर्म हमने कर लिया, जब पुण्य जब पाप, हमारी कामना जो भी रही उस कामना की पूर्ति के चक्र में कामना के अनुरूप हमने कर्म किया, और वह कर्म चाहे धर्म हो चाहे अधर्म हो, धर्म है तो धर्मानुसार हमें जन्म मिलेगा, अधर्म है तो अधर्मानुसार हमें जन्म मिलेगा, तो तत्त्व विषयों की पूर्ति हेतु ही आगे जाकर के तय रेव कामैर उन्हीं कामनाओं से लपेटा हुआ वेष्टित होकर के जायते तत्र तत्र उत्पन्न होता है उन योनियों में, कामना आपको चारों से घिरा हुआ रहता है, आपको दूसरा सोचने ही नहीं देता है, मरण काल में वे सारी कामना अपने पुण्य पाप कर्म अनुसार उपस्थित हो जाते हैं, उन कामनाओं से लिपटा हुआ जो व्यक्ति स्वर्ग चिंतन कहां करेगा, वो कामनाओं का से लिपटा हुआ है वो, अतः कामनाओं के लिपटा होने से उन कामना के अनुरूप योनियों में चला जाएगा। यस्तु परमार्थ तत्व विज्ञान आज पर्याप्त कामना, और जो ठीक उल्टा दूसरा किंतु, तुमने किंतु कर दिया, किंतु वह व्यक्ति जो परमार्थ तत्व विज्ञान पर ब्रह्म ज्ञान के वजह से पर्याप्त काम, पर्याप्त काम मैंने पूर्ण काम, आत्मकाम है, आत्मकाम है, अकाम है, आत्मकामत्व परी समंतता आपदा कामा यसे तस्य, पर्याप्त काम कर परी मैंने समंतता आपदा कामा सारी कामें प्राप्त है जिसको, तस्य पर्याप्त काम से ऐसे जो पर्याप्त काम है उसको आत्मकाम भी कहते हैं, आत्मकाम भी कहते हैं, पूर्ण काम भी कहते हैं, वास्तव में वह अकाम रूप ही होता है। कृतात्मनो अविद्या लक्षणाद अवरूपाद अपनीय स्वेन परिण रूपेण कृत आत्मा विद्या यस्य तस्य कृतात्मन, कृतात्म किसको कहते हैं, जिसका अंतकरण विद्या से कृतार्थ हो गया है, मैंने अविद्या रूपा अपर रूपा, अविद्या रूपा जो अपर विद्या थी संसारिक विद्या उससे हट करके अपनी है, हट के कहा गया वो स्वेन परेण रूपेण, अपना जो पर स्वरूप है ब्रह्म रूप है उससे कृत आत्मा विद्या, और कौन से होगा वे विद्या के माध्यम से, ब्रह्म विद्या के माध्यम से अपने आत्मा को कृतार्थ कर लिया है, जिसने वह व्यक्ति कहा जाता है कृतात्मा, तस्य तर्श कृतात्मा का तू यही किंतु उसका यही तिष्ठत्येव शरीर इस विद्यमान शरीर में ही सर्वे सारे के सारे धर्म अधर्म प्रवृत्ति है, दवा प्रवृत्ति के कारण भूता धर्माधर्म सब कुछ प्रविलियंति विलय उपयांति विलय को प्राप्त होते हैं, नश्यन्ति इत्यर्थः कहने का अभिप्राय नष्ट ही हो जाते हैं, कामाः तो जन्म हेतु विनाशात् न जायन्ते, जब कामनाएं ही नष्ट हो गई तो जन्म का कारणीभूता जो कामना है शरीर के जन्म का कारणीभूता जब कामनाएं नष्ट हो गई का मतलब क्या, उसका दोबारा जन्म ही नहीं होगा, जब बीज ही नहीं रहा तो कहां से उगेगा अंकुर आदि, इसीलिए उसका पुनर्जन्म आदि समाप्त हो जाता है, मुक्त हो जाता है, यह इसका अभिप्राय है।